कफ सिरप को मीठा करने में 66 बच्चों की मौत। भारत के 4 सिरप को लेकर WHO का अलर्ट। शुरुआत में अफ्रीकी देश गोम्बिया में कफ सिरप से हुई 66 बच्चों की मौत से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भारत की फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के बनाए 4 कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। दरअसल गोम्बिया में 66 बच्चों की मौत गुर्दों की हालत बेहद खराब हो जाने की वजह से हुई है। WHO ने कहा कि ये प्रोडक्ट मानकों पर खरे नहीं हैं, ये सुरक्षित नहीं हैं। इन प्रोडक्ट्स को मीठा करने में लोगों की हेल्थ के साथ खेला जा रहा है। बच्चों को जो कफ सिरप पिलाई जाती है उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स डाले जाते हैं जिनसे उनका स्वाद तो मीठा हो जाता है, लेकिन उनकी जो जहरीली प्रवृत्ति है वो बढ़ जाती है और वे हमारे गुर्दे और अन्य अंगों के लिए हानिकारक होते हैं। ऐसी ही घटना अफ्रीका के गोम्बिया देश में देखने को मिली, जहां पर कफ सिरप को पीने से गुर्दों में खराबी आने से लगभग 66 बच्चों की मौत हो गई और 40 बच्चे अभी गंभीर घायल हैं। ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।